आईएससी बोर्ड 11th क्लास मैथमेटिक्स में टॉपिक चला क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का वीडियो नंबर है 14। इस वीडियो में हम बात करें नेचर ऑफ रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में रूट्स का नेचर क्या होता है, नेचर ऑफ रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जैसे कि पहला है ये होता है जनरली क्वाड्रेटिक इक्वेशन ax² प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0 इट द जनरल इक्वेशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन ax² प्लस bx प्लस c इक्वल टू 0। इसका अगर फॉर्मूला से सॉल्यूशन निकालते हैं बाय द फॉर्मूला x इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस का अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस का 4/2 है, बेहर ए बी सी बिलोंग्स टू आर। ठीक है, एंड जो डिस्क्रीमेंट होता है वो होता है बी स्क्वायर माइनस 4ac। तो यहाँ पे दो कंडीशन बन सकती हैं। केस फर्स्ट में ए बी सी आर रियल एंड ए आर नॉट इक्वल टू 0, ए बी सी अगर रियल है तो पहला इसमें बनता है ट्रायंगल यानी कि डिस्क्रीमेंट डल बी स्क्वायर माइनस 4c इक्वल टू 0 है तो रूट्स आर रियल एंड इक्वल। दूसरी कंडीशन बनती है यानी कि ट्रायंगल्स यानी कि बी स्क्वायर माइनस का 4ac इज ग्रेटर देन टू 0 तो रूट्स आर अनइक्वल एंड रियल, रूट्स रियल होंगे एंड अनइक्वल होंगे। तीसरी कंडीशन बनती है ट्रायंगल इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस का 4ac लेस देन टू 0 एंड रूट्स आर इस कंडीशन में आएंगे रूट्स लेस देन है तो रूट्स आर कॉम्प्लेक्स। ठीक है, तो इस कंडीशन में रूट्स क्या होंगे, कॉम्प्लेक्स होंगे। केस नंबर फर्स्ट था, आपको बात आती है केस नंबर सेकंड की। केस नंबर सेकंड में ए बी एंड सी आर ए बी सी आर द रेशनल नंबर एंड ए नॉट इक्वल टू 0। ए बी सी रेशनल नंबर हो और ए 0 के बराबर न हो तो पहला कंडीशन है रेशनल एंड इक्वल होंगे। पहला कंडीशन में ट्रायंगल इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस का 4ac इक्वल टू 0 तो रूट्स आर रेशनल एंड रियल, रूट्स आर रेशनल एंड इक्वल, रेशनल होंगे एंड इक्वल होंगे। सेकेंड कंडीशन है ट्रायंगल इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस का 4ac इज ग्रेटर देन टू 0 तो रूट्स आर ग्रेटर देन में अनइक्वल होंगे, रेशनल एंड अनइक्वल्स। ठीक है, रूट्स आर अनइक्वल एंड रेशनल, बी स्क्वायर माइनस का 4ac ग्रेटर देन रेशनल एंड अनइक्वल। ट्रायंगल इज ए परफेक्ट स्क्वायर ऑफ रेशनल नंबर। यहाँ पे ट्रायंगल एक परफेक्ट स्क्वायर होगा ऑफ ट्रायंगल इज ए परफेक्ट स्क्वायर ऑफ रेशनल नंबर। ट्रायंगल इज ए परफेक्ट स्क्वायर ऑफ रेशनल नंबर। ठीक है, तो इस तरह से हम इनका रूट्स का नेचर निकाल सकते हैं। और इसमें भी तीसरी कंडीशन है ट्रायंगल्स इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस का 4ac लेस देन टू 0, 0 से अगर छोटा हो तो। ठीक है, 0 से छोटा है तो रूट्स आर ए पेयर ऑफ कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, रूट्स आर ए पेयर ऑफ कॉम्प्लेक्स कंजुगेट। यहाँ पे रूट्स का जो पेयर होगा, रूट्स आर द पेयर ऑफ ए कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, यानी कॉम्प्लेक्स कंजुगेट के पेयर के रूप में होगा। तो ये था नेचर ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है।